हाय दोस्तों, वेलकम। मैं अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। यह है पुराने ज़माने का ट्रैक्टर और इसको कैसे चालू किया जाता है, स्टार्ट किया जाता है, वो आप इस वीडियो में देखेंगे। आप यार इस वीडियो में देख सकते हो कि एक दादाजी हैं, वो भी पंजाब के, जो इसको खींचकर, इस चक्की को लगाकर खींचकर इसको चालू कर रहे हैं। और यहाँ पर आप भी देख भी सकते हो, यहाँ पर 2-3 आदमी आ गए हैं, तब भी इसको स्टार्ट नहीं कर पा रहे हैं। और एक बंदा यहाँ पर और आएगा, उसके बाद ये ट्रैक्टर स्टार्ट। अब दादाजी गुस्सा होकर एक बार फिर ट्राई कर रहे हैं, और भी 5 लोगों से